हमारी भाजपा सरकार है मोदी जी नीचे से ऊपर तक चाय वाला फेमस ही देगा जो चाय बेचेगा वो फेमस हो जाएगा हमारे पीएम भी चाय वाले हैं अमित शाह की कॉन्स्टिट्यूएंसी हो या फिर अमित शाह की वजह से मुसलमान परेशान है सच पांच से दस लाख वोट से ज्यादा जीतेगी वो पहले हम अजमेर शरीफ जाते थे यहाँ से गाड़ी लेके नौ घंटा होता था अभी छह घंटे में ऐसी मोहब्बत नहीं है यहाँ रात को आके देखो मोहब्बत देखो तुमको पता ही नहीं चलेगा यहाँ हिंदू मुसलमाना बहु ये देश अपना है और ये जो देश है ऐसा कोई देश नहीं है ये। ಓಕೆ ವೀಕ್ಷಕರೇ ಈಗ ಗುಜರಾತ್ನ ಕಲೋಲ್ನಲ್ಲಿ ನಾವಿದ್ದೀವಿ ಮುಸಲ್ಮಾನರು ಯಥೇಚ್ಛ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಕಲೋಲ್ನ ಒಂದು ಭಾಗದಲ್ಲಿ ನಾನು ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ ಸೊ ಕ್ಲಾಕ್ ಟವರನ್ನು ನೀವು ನೋಡಬಹುದು ಸೊ ಈ ಕ್ಲಾಕ್ ಟವರ್ ಏನಿದೆ ಇದು ಕಲೋಲ್ ಪಾಲಿಕಾ ವ್ಯಾಪ್ತಿಗೆ ಬರುತ್ತೆ ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಯಥೇಚ್ಛವಾಗಿ ಮುಸಲ್ಮಾನರಿದ್ದಾರೆ ಲಕ್ಕಿ ಟೀ ಸ್ಟಾಲ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ತುಂಬ ಫೇಮಸ್ ಸೊ ಆ ಟೀ ಸ್ಟಾಲಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದೀನಿ ನೈನ್ಟೀನ್ ಸೆವೆಂಟಿ ಫೋರಿಂದಲೂ ಇಂದಲೂ ಕೂಡ ಈ ಟೀ ಸ್ಟಾಲ್ ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ ಫೇಮಸ್ ಜನ ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ ಇರ್ತಾರೆ ಸಹಜವಾಗಿ ಬನ್ನಿ ಮಾತಾಡಿಸ್ತಾ ಹೋಗೋಣ ಯಾರಿಗಿಲ್ತಾರೆ ಈ ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ ಅಂತ ಅಚ್ಛಾ ಮನೆ ಸುನಾಥ ಆಪ್ಕಿ ಚಾಯ್ ಬಹುತ್ ಫೇಮಸ್ ಹೇಪೇ ಸಹ ಬಾತ್ ಆಪ್ಕಿ ಕಿತ್ನೆ ಬಿಕ್ತಿ दस रुपये और बारह रूपये कहाँ okay. कहाँ से आते हैं लोग पूरे गुजरात पूरे इंडिया से आ लोग आते हैं यहाँ चाय पीने में okay. अभी एक फैमिली आई थी अमेरिका से आई थी हाँ. वहाँ पे पता चला कि चाय बहुत फेमस है चलो ओके okay. तो पंचवटी के हाँ. वो आए सब बोले गए वहाँ भी एक खोल दो आपकी होटल में आप ले जाओ मेरे को चलो मैं खोल देता हूँ oh, चाय वाला हमेशा फेमस ही रहता है नीचे से ऊपर तक चाय वाला फेमस ही रहेगा जो चाय बेचेगा वो फेमस हो जाएगा चाय बेचो और पीएम बन जाओ कितना गर्व होता है चाय वाला बोलने के लिए चाय वाला भी 2014 के बाद इतना गर्व है कि ना पूछो बात हाँ। बहुत गर्व है चाय बनाने वाला हम खुश हो गए कि हम चाय वाले अच्छा हाँ ओके। हमारे पीएम भी चाय वाले है। हाँ हाँ। ओके आपके यहाँ पे अमित शाह जी जीतेंगे जीतेंगे कितनी लीड में दस पूरे पूरी लीड मिलेगी हाँ हाँ। पाँच ऐसी दस लाख ऐसी ज्यादा ओके आ, मुझे सवाल जरूर पूछना है क्योंकि अमित शाह की कॉन्स्टिट्यूंसी हो या फिर अमित शाह की वजह से मुसलमान परेशान है सच नहीं नहीं खोटी बात ही है ये ये हाँ। क्या आएगा जो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी है ना हाँ। कांग्रेस जो बता रही है वो पागल हो गए वो लोग अब कुछ आगे है नहीं प्रधानमंत्री कौन बनेगा कोई है नहीं कौन बनेगा हाँ। अब दस लोग है दस में से कौन बनेगा सब झगड़ा है यहाँ तक एक ही है मोदी जी दूसरी कोई बात ही नहीं है मोदी जी ओके okay. मोदी जी के आने के बाद क्या बदलाव देखा है आपने अरे बदलाव आँख खुलेगी तब दिखेगा पब्लिक की आँख ही नहीं खुलती तो हमारी आँख खुल गई तो सब कुछ देख लिया पहले हम अजमेर शरीफ जाते थे यहाँ से गाड़ी लेके नौ घंटा होता था हाँ। अभी छः घंटे में पहुंच गए बिल्कुल साफ सुथरा रोड तुम देखो जाके एक बार जाओ कोई दिक्कत नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं पहले जाते थे तो दो बार पंचर पड़ता था देखे थे कितने बड़े बड़े खा रहे हैं यानी कि ये सरकार पूरा पूरा विकास के लिए ही आई है विकास ही करती है दूसरी कोई बात नहीं है पहले से देश डूबा हुआ था उसको बाहर करने में टाइम तो लगेगा अब तीसरी बार आएंगे तो सब पार हो जाएगा दो के अंदर हिंदुस्तान ऐसा देश होगा हमारे बच्चे और मतलब आपके बच्चे गर्व करेंगे कि अमेरिका वाले के आने के लिए वीजा लेना पड़ेगा ओके ये देश अपना है हाँ, हाँ, और ये जो देश है ऐसा कोई देश नहीं है जो तो यहाँ भाईचारा ऐसा कोई जगह पे भाईचारा नहीं है तुम जाओ अमेरिका कमाने के लिए पैसा कमा कमा करो भाईचारा तो नहीं है ये आर्थिक भाई है ये हमारे युवा नेता है ऐसी मोहब्बत नहीं है यहाँ रात को आके देखो मोहब्बत देखो तुमको पता ही नहीं चलेगा यहाँ हिंदू मुसलमान ऐसा कुछ है ही नहीं है अफवाह सोशल मीडिया है सोशल मीडिया अफवाह फैला रही है, हाँ। है। कोई के दिल में कोई के ऐसे भ्रम नहीं है हाँ। कि मतलब मैं हिंदू मुसलमान कुछ ऐसा है नहीं है थोड़ा बहुत होता है दस टका पांच टका इंसान ऐसा होता है लेकिन उसको इग्नोर नहीं करने का टाओ वो कचरा है हाँ। देखो जा रहे ना जा जार हाँ। बराबर उसका हाँ। फल जब आता है ना तो कचरा काट देता है पहले करेक्ट तो ऐसा हमारी भाजपा सरकार है स्पेशल हाँ। इलायची स्पेशल और यहाँ पे फेमस एक डायरेक्ट चाय है क्या? उसको यूँ बोलते है यानी कि जो चाय बनी उसको ऐसे नीचो के वो चाय देने की कस्टमर उसको बोलते हैं डायरेक्ट चाय यहाँ की जो हवा में वो डायरेक्ट चाकी की शौकीन है ओ हो। और रात को आवाज आएगी तो इधर एक ही आवाज आएगा जैसे यहाँ पूरे देश में भी कैसा है मोदी जी मोदी जी इधर कैसा है मेलोडी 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 ऐसे ही बूम पड़ेगी दो मेलोडी चार मेलोडी पांच मेलोडी उनको लगेगा मेलोडी क्या मैं भी टेस्ट कर लाऊँ मेलोडी चाकी क्वालिटी आएगी ऐसी जो पाले मेलोडी आती है उसकी मेलोडी चाय बनती है अपने डेली का तो कोई एवरेज ही नहीं है जो गिनने जाएंगे तो अपने पागल हो जाएंगे तीन सौ चार सौ लीटर दूध की एवरेज है सुबह में चार बजे से लेकर रात को बारह बजे तक मोदी जी के के पीएम बनने बाद कितना शुरू हो गया चाय इसके बाद तो हमने रुपए की चाय बेचना चालू किया कोरोना में अच्छा ये चाय कस्टमर के लिए फैसिलिटी कैसी जो ये यह यहाँ पे जो लेबर आते सब हाँ हा। बराबर इनके लिए पाँच रुपए की चाय है पूरे दिन में ये सुबह में आठ बजे तुम आओगे इतनी गिरती होती है दो से तीन हजार कब जाते पाँच फॉर उनके लिए खाली ओके ಲೇಬರ್ ಕಿ ಲೇಬರ್ಗೆಲ್ಲ ಸೂಪರ್ ನೋಡಿ ಬೆಂಗಳೂರಲ್ಲೂ ಈ ಥರದ್ದು ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಆದರೆ ಚೆನ್ನಾಗಿರುತ್ತಪ್ಪ ಲೇಬರ್ಗಳಿಗೆ ಐದು ರೂಪಾಯಿ ಚಹಾ ಸಿಗುತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಬೆಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ಹತ್ತು ರೂಪಾಯಿ ಚಹಾ ಇದು ಅಮಿತ್ ಶಾ ಅವರ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಒಂದು ಕವರೇಜ್ ಸೊ ಟೀ ಕುಡಿತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಮುಗಿಸಿ ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ಹೋಗೋಣ ಅಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಜನರನ್ನು ಮಾತಾಡಿಸೋಣ ದಲಿತರನ್ನು ಮಾತಾಡಿಸ್ತೀನಿ ಮುಸಲ್ಮಾನರನ್ನು ಮಾತಾಡಿಸ್ತೀನಿ ಮತ್ತು ಏನೇನು ಆರೋಪಗಳು ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತಾರಲ್ಲ ಅದೆಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಕೂಡ ಉತ್ತರ ಕೊಡಬೇಕಲ್ಲ ಕೊಡೋಣ ಜನ ಏನ್ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ ಅನ್ನೋದನ್ನ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಇಡುವಂತಹ ಪ್ರಯತ್ನ ನಮ್ದಾಗಿರುತ್ತೆ ಗಾಂಧಿನಗರ ಲೋಕಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಸ್ಪರ್ಧಿಸುತ್ತಿರುವ ಕೇಂದ್ರ ಗೃಹ ಸಚಿವ ಅಮಿತ್ ಶಾ ಅವರಿಗೆ ಶುಭ ಕೋರುವವರು ಅರವಿಂದ್ ಬೆಲ್ಲದ್ ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷದ ಉಪನಾಯಕರು ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಮೋದಿ ಸರ್ಕಾರ ಮೂರನೇ ಬಾರಿ ನಾನೂರು ಮೀರಿ ನಮ್ಮ ಸಂಕಲ್ಪ ಸಹ ಪ್ರಾಯೋಜಕರು ಸಮೃದ್ಧಿ ಮಂಜುನಾಥ್ ಶಾಸಕರು ಮುಳುಬಾಗಿಲು ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರ ಸಮೃದ್ಧಿಯೇ ಗುರಿ ಕೃಷ್ಣ ನಾಯಕ್ ಹೂವಿನ ಹಡಗಲಿ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಶಾಸಕರು ಸಮೃದ್ಧ ಭಾರತಕ್ಕಾಗಿ ಮೋದಿ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಎಸ್ ಮುನಿರಾಜು ಶಾಸಕರು ದಾಸರಹಳ್ಳಿ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರ ಗಾಂಧಿನಗರ ಲೋಕಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಅಮಿತ್ ಶಾ ಅವರ ಗೆಲುವು ನಿಶ್ಚಿತ